दोस्तों क्या होगा जब हमें कार के ऊपर रोड रोलर को चढ़ा दे तो ऐसे में कार का क्या हाल होगा, आइए देखते हैं इस मजेदार वीडियो में। और उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने एक गड्ढा कर लिया और फिर उस गड्ढे में कार को डाल दिया और अब बारी आती है इस पर रोड रोलर को चढ़ाने की। तो चलिए रोड रोलर को इस कार के ऊपर चढ़ाते हैं और फिर देखते हैं कि क्या होता है। और अब आप देख ही सकते हैं कि कार का क्या हाल हो गया है। कार की तो चटनी बन गई।